राजवीर जनहित संगठन के संस्थापक अध्यक्ष रहमत खान उर्फ रमु पत्रकार के मार्गदर्शन में राजवीर जनहित संगठन युवा आघाड़ी के शहर अध्यक्ष शेख फैजल उपाध्यक्ष अब्दुल सलमान शहर संगठक अजीम खान सलाहकार मोहम्मद समीर सचिव अब्दुल अमीन पवन सोनोने के नेतृत्व में पुलिस आयुक्त डॉक्टर नवीन चंद्र रेड्डी उपायुक्त सागर पाटिल तथा मंडपा आयुक्तों को निवेदन सौंपा गया निवेदन में बताया गया है कि चपरासीपुरा कैंप कॉर्नर के समीप चांदू रेलवे मार्ग नागपुर जुना बाईपास के अलावा अकोला को जाने वाले बीच चौराहे पर ट्रैफिक सिग्नल तो है परंतु काफी दिनों से शुरू नहीं किए गए हैं। वही सिग्नल पर ट्रैफिक यातायात पुलिस कर्मचारी की भी तैनाती नहीं है इस मार्ग से आए दिन भारी वाहनों का आना जाना शुरू रहता है जिसमें टू व्हीलर से लेकर फोर व्हीलर के अलावा भारी ट्रकों का आना जाना शुरू रहता है इसी रास्ते से स्कूल महाविद्यालय के विद्यार्थियों का भी आना जाना शुरू रहता है पैदल चलने वाले नागरिकों का भी भारी मात्रा में इस रास्ते से आने जाने का प्रमाण बड़ा हुआ है इतना ही नहीं तो चपरासीपुरा में साप्ताहिक शुक्रवार बाजार जिस समय रहता है उस दिन तो मानो इस सिग्नल पर और परिसर में पैदल चलने वाले नागरिकों को भी जगह नहीं मिल पाती है और दुर्घटनाओं का सिलसिला जारी रहता है मामूली सी बात पर धक्का लगने के बाद नागरिक हमरे तुमरी पर आ जाते हैं जिससे आपसी वाद विवाद भी होने की आशंका बनी रहती है इसी बात के मद्देनजर नागरिकों की जान और उनकी सुविधा के लिए राजवीर संगठना ने कदम बढ़ाते हुए पुलिस आयुक्त नवीन चंद्र रेड्डी तथा मंडा आयुक्त को निवेदन सौंपा जिस पर पुलिस आयुक्त नवीन चंद्र रेड्डी एवं पुलिस उपायुक्त सागर पाटिल ने राजवीर संगठन के प्रतिनिधि मंडल को सकारात्मक आश्वासन देते हुए कहा कि पुलिस प्रशासन नागरिकों की हिफाजत करने कटिबद्ध है एवं नागरिकों के हित में शीघ्र ही चपरासी पुरा यातायात ट्रैफिक सिग्नल को शुरू किया जाएगा पुलिस आयुक्त नवीन चंद्र रेड्डी के इस आश्वासन से राज्य संगठन के पदाधिकारी ने पुलिस आयुक्त नवीन चंद्र रेड्डी एवं उपायुक्त सागर पाटिल का आभार व्यक्त किया है निवेदन देते समय शेख फैजल शहर अध्यक्ष अब्दुल सलमान शहर उपाध्यक्ष अजीम खान शहर संगठक सलाहकार मोहम्मद समीर कोषाध्यक्ष शेख मोहसिन पवन सोनो ने मोहम्मद शादाब शेख तौसीफ शेख फाजिल अब्दुल आमीन शहर सचिव अब्दुल सलाम एहसान अली फैजान अली दानिश अली मोहम्मद शहजाद मोहम्मद फैज स्वप्निल कामले नीलेष इंगड़े सुफियान अली के अलावा सैकड़ों कार्यकर्ता एवं पदाधिकारी उपस्थित थे स्टार्ट। पर आज आम्ही पोलीस आयुक्त साहेब यांना माननीय पोलीस आयुक्त साहेब यांना निवेदन द्यायला आलो होतो हे कॅम्प मस्जिदजवळ मोठी मस्जिद आहे तिथे जे सिग्नल आहे ते खूप दिवसापासून बंद आहे ते चालू करण्यात आलेले नाही शुक्रवारच्या दिवशी तिथं खूप गर्दी असते लोकांना तिथं त्रास होतो आणि तिकडे गर्दी खूप होऊन जाते त्यामुळे अपघात होण्याची शक्यता आहे तर आम्ही आज निवेदन द्यायला आलो होतो सिटी साहेबांना सी पी साहेबांना निवेदन द्यायला आलो होतो की लवकरात लवकर तो सिग्नल चालू व्हावा सी पी सी पी साहेबांना आम्हाला आश्वासन दिलेलं आहे तिथं सी टी कॅम सी सी टी व्ही कॅमेरा लावण्यात येणार आहे त्यांची चर्चा चालू आहे आणि लवकरात लवकर ते सिग्नल पण पण चालू होणार त्यांना असं त्यांनी असं आम्हाला आश्वासन दिलेलं आहे विदर्भ न्यूज ब्युरो अमरावती